Today's topic is cloud computing environment. Something related to this was on 27th, I think. No, it was diversification methods. Then we came on 30th, fourth webinar. What was the topic? What was the topic of 30th? What was the topic of 30th? On 27th and 30th, two webinars were there. One topic was cloud computing, one was diversification. Very good. Then we came on the webinar number 5 on 4th of July. Topic was portfolio analysis. And now we are into the 6th webinar, 7th July today. The topic is cloud computing environment, and we'll be coming live again on 11th July from 6 to 7 p.m. The topic will be cloud computing service model. Then the cloud environment, cloud computing, cloud environment, cloud service model, all these topics will be completed, and you can expect almost 10 marks question from these three topics. One is cloud computing. Second is cloud computing environment, which we are going to take today. And third one is cloud computing service models. So these are the three topics. And then your demand has been arrived to us through our technical team that you want flow chart in the webinars. So in the coming week, after 11th, in the coming week, let me see which are the dates. We will be taking your classes on 14th. We will start with the flow chart. The next class of the webinar will be on 18th. So your two classes are announced in this class itself. 14th and 18th of July, we'll be taking the flow chart. We will be completing the flow chart in these two. If it will not be completed in these two, then we will extend one more date in the next coming week. So this is basically going to be the webinar. This is going to be the webinar of your importance. So now let us start. I think everybody has joined. अच्छा मुझे बताएं भाई सभी ने जो last time पढ़ा था everything was clear to all of you और कुछ problem रही किसी को समझने में how to crack the examination then how to present the answers then we came case based studies then we come the cloud computing then we came the diversification methods then in the last turn it was portfolio analysis method and now it is cloud computing environment. In the last turn of cloud computing, we studied what is cloud computing. मेरे ख्याल से सभी को याद होगा. चलिए एक बार फटाफट से revise कर लेते हैं क्या आप लोगों ने पढ़ा था हमारे साथ में. Then we will come to the topic of cloud computing environment. So here is cloud computing. हमने बताया था आपको cloud computing refers to the application, service and data storage on the internet. Three things. One is application, second is service, third is data storage on the internet. So you have to remember three things for the cloud. It is application, it is service, it is data storage. Now the cloud is synonymous with internet. Hana kai log cloud ko internet kehte hain. We make the session bilingual because some of the students are from southern India and they want the session to be in English, but some of the students are from northern India. So I make this session as a bilingual session. I will speak in English as well as in Hindi. In between we can switch over between these two things. So हमने आपको बताया था बेटा cloud जो होता है तीन चीजों का नाम होता है. One is application, second is service and third is data storage on the internet. ठीक है बेटा हमने बताया था application में आ जाती है Google Apps. सर्विसेज में आ जाता है गूगल कंप्यूट इंजन और डेटा स्टोरेज में आ जाता है गूगल ड्राइव. डेटा स्टोरेज में आ जाता है गूगल ड्राइव. तो एक एग्जांपल से ध्यान रख लें गूगल प्ले स्टोर आपको एप्लीकेशन प्रोवाइड करता है गूगल कंप्यूट इंजन आपको सर्विसेज देता है और गूगल ड्राइव आपको डेटा स्टोरेज की सुविधा दिया करता है और ये सब कुछ हुआ करता है लार्ज सर्वर्स पे. सो दीज आर बेसिकली हैविंग दीज सर्विसेज आर बेसिकली प्रोवाइडेड थ्रू लार्ज डेटा सेंटर्स. In the last turn, I have shown you the video of Google Data Center. और हमने एक विजिट किया था एक टूर किया था गूगल डेटा सेंटर का किस तरीके से बड़े बड़े सर्वर्स पे उनको स्टोर किया जाता है और ये सब कुछ आपको एक्सेस होता है थ्रू इंटरनेट. तो हम कहें क्लाउड इज नॉट पॉसिबल विदाउट द इंटरनेट. सम पीपल से क्लाउड इज बेसिकली द यूज ऑफ इंटरनेट. लूजली कहें तो कोई दिक्कत नहीं है बट इट इज नॉट करेक्ट है ना. इंटरनेट इज द बैकबोन ऑफ क्लाउड.
क्लाउड कुछ और चीज हुआ करती है, जैसे आप सावन पे गाने सुना करते हैं इट इज क्लाउड, आप यूट्यूब पे हम चीजों को देखा करते हैं इट इज क्लाउड, फेसबुक पे आप चीजों को देखा करते हैं इट इज क्लाउड, गूगल ड्राइव इज अ फॉर्म ऑफ क्लाउड, यूट्यूब, व्हाट्सएप, ये सारी चीजें आपको मिला करती है किसकी मदद से, क्लाउड की मदद से। लास्ट टाइम पे हमने डिस्कस किया था क्लाउड कंप्यूटिंग इज बेसिकली कंप्यूटेशन डन थ्रू द इंटरनेट, ये आप प्रिपेयर कर लें, दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क इन द एमसीक्यू, सो यू हैव टू रिमेंबर क्लाउड कंप्यूटिंग इज द कंप्यूटेशन विच इज डन थ्रू द इंटरनेट। नेक्स्ट हमने बताया था ये किससे मिलता है आपको, क्लाउड कंप्यूटिंग इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ हार्डवेयर सॉफ्टवेयर एंड कंप्यूटिंग रिसोर्सेज डिलीवर्ड एज अ नेटवर्क थ्रू सर्विसेज, सो थ्री थिंग्स आर देयर, वन इज सॉफ्टवेयर, सेकेंड इज हार्डवेयर एंड थर्ड इज द कंप्यूटिंग रिसोर्सेज डिलीवर्ड एज अ सर्विस। तो आज हम डिस्कस करने जो जा रहे हैं क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट में, और कल हम डिस्कस करेंगे रादर नेक्स्ट टर्न पे हम डिस्कस करेंगे ऑन 11 ये सर्विस मॉडल को जो कि चार प्रकार के होंगे हमारे लिए। एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू क्लाउड कंप्यूटिंग इज बेसिकली रिमेंबरिंग थ्री थिंग्स, नंबर वन इट इज एप्लीकेशन, नंबर टू इट इज सर्विस, नंबर थ्री इट इज डेटा स्टोरेज ऑन द इंटरनेट, एप्लीकेशन इज गूगल एप्स गूगल प्ले स्टोर, सेकेंड सर्विसेज इज गूगल कंप्यूट इंजन, थर्ड गूगल डेटा स्टोरेज इज गूगल ड्राइव। देन वॉट यू हैव टू रिमेंबर सेकेंड थिंग इज क्लाउड कंप्यूटिंग इज फॉर कंप्यूटेशन डन थ्रू द इंटरनेट, सो बैकबोन इज इंटरनेट, यू हैव टू रिमेंबर दिस, दिस कैन बी आस्क्ड इन एमसीक्यू। नाउ कम टू द थर्ड पॉइंट, वॉट इज क्लाउड कंप्यूटिंग, इट इज बोथ कॉम्बिनेशन ऑफ सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर बेस्ड कंप्यूटिंग सर्विसेज डिलीवर्ड एज ए नेटवर्क सर्विस, सो थर्ड थिंग इज यू हैव टू रिमेंबर इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ हार्डवेयर दैट इज मशीन, सॉफ्टवेयर दैट इज प्रोग्राम एंड दीज सर्विसेज आर डिलीवर्ड थ्रू नेटवर्क। सो आई थिंक आई एम क्लियर टू ऑल ऑफ यू नाउ, एवरीथिंग इज बीइंग एस्टैब्लिश्ड वंस अगेन, वी मूव अहेड। हमने उसके बाद पढ़ा था दीज ऑल सर्विसेज आर बेसिकली प्रोवाइडेड थ्रू इंटरनेट एंड यू हैव टू गेट दीज सर्विसेज बाय पेइंग समथिंग, सो पे ओनली फॉर व्हाट दे यूज, जितना आप पे करते हैं उतनी सुविधाएं आपको बेटा मिला करती है। सो दिस इज द नॉमेनक्लेचर ऑफ क्लाउड कंप्यूटिंग, यू हैव टू पे फॉर द क्लाउड सर्विसेज टू गेट द क्लाउड सर्विसेज, है ना। अब आप कह सकते हैं सर हमको तो यूट्यूब पे फ्री मिलता है, कुछ सर्विसेज बेटा फ्री होती हैं लेकिन कुछ सर्विसेज प्राइस्ड भी होती है बेटा, जैसे गूगल ड्राइव आपको करीब करीब 5 GB का स्पेस फ्री देता है डेटा स्टोरेज के लिए, लेकिन एक बार 5 GB का स्पेस आप पूरा खर्च कर लोगे तो उसके बाद बेटा आपको 5 GB से ज्यादा पर GB के स्पेस के लिए गूगल ड्राइव को पैसा देना पड़ता है। इसी तरीके से यूट्यूब पे आपने लेक्चर फ्री देखे होंगे लेकिन यूट्यूब का एक प्राइम भी हुआ करता है सेक्शन, और आपने देखा होगा कई चैनलों पे ज्वाइन का ऑप्शन आता है, मेरे भी यूट्यूब चैनल पे ज्वाइन का ऑप्शन आता है जिसमें आप क्या कर सकते हैं हमारे YouTube चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। उस मेंबरशिप में हम क्या करते हैं बच्चों को कुछ एक्स्ट्रा चीज दिया करते हैं क्योंकि उनसे हम कुछ सब्सक्रिप्शन का पैसा ले रहे हैं, तो वो प्राइस हुआ करता है। हमने बात किया था क्लाउड कंप्यूटिंग की कुछ कैरेक्टरिस्टिक को, आओ फिर से एक बार देख लेते हैं क्या थी क्लाउड कंप्यूटिंग की कैरेक्टरिस्टिक्स। 6 कैरेक्टरिस्टिक थी बेटा, कौन सी थी वो, इलास्टिसिटी एंड स्केलेबिलिटी, पे पर यूज, ऑन डिमांड, रेजिलियंस, मल्टी टेनेंसी, वर्कलोड मूवमेंट। वन मोर टाइम, क्या थी वो 6, इलास्टिसिटी एंड स्केलेबिलिटी, पे पर यूज, ऑन डिमांड, रेजिलियंस, मल्टी टेनेंसी एंड वर्कलोड मूवमेंट। शॉर्ट में इनका हमने एक एब्रिवेशन बनाया था EPO RMW, सो दैट यू कैन रिमेंबर दीज टॉपिक्स। हमने बताया था इलास्टिसिटी एंड स्केलेबिलिटी का मतलब क्या होता है, यू कैन एक्सपेंड इजीली एंड यू कैन रिड्यूस इजीली। पे पर यूज मतलब जब पे करोगे, जब यूज करोगे तभी पे करना, यूज नहीं करोगे तो यू डू नॉट हैव टू पे। ऑन डिमांड का मतलब होता है जब आप मांगोगे एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम यू विल बी प्रोवाइडेड। रेजिलियंस का मतलब होता है इसमें फेल होने की कैपेबिलिटी होती, फेल नहीं होने की कैपेबिलिटी होती है, एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इट कैन रिकवर। जैसे मैं बात करूं हमारा सेशन चल रहा है ना, है ना, हम कोशिश कर रहे हैं रेजिलियंस डेवलप हो जाए, मतलब इन बिटवीन अगर नेटवर्क की प्रॉब्लम भी हो जाती है तो हम चलती हुई इन क्लासेस में आपसे बात करते करते ही उसे रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। फ्रंट में मेरी टीम यहां पे जोधपुर में बैठ के, और बैकग्राउंड में भाग्यश्री बैंगलोर में, और ऑल ओवर इंडिया जो हमारी टीम बैठी है कॉपी किताब की वो इसको मेंटेन कर रही है ताकि आपको हम कोशिश करके अनइंटरप्टेड सुविधाएं पहुंचाए। इसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं इसको अपन, इसको हम कहा करते हैं रिजिलियंस। और जूम पे हम इसको इस समय प्लान कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं ये सारी सुविधाएं आपको मिल पा रही है इस तरीके से। मल्टी टेनेंसी मतलब देर आर मोर देन वन यूजर्स ऑफ द सिस्टम एट ए पॉइंट ऑफ टाइम। वर्कलोड मूवमेंट का मतलब होता है एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इफ नंबर ऑफ यूजर इंक्रीजेस वी कैन शिफ्ट आर लोड टू अनदर सर्वर सो दैट इट कैन नॉट बी इट डजंट हैम्पर आर वर्क। सो दीज आर द 6 थिंग। एडवांटेजेस कितनी थी बेटा, एडवांटेजेस थी टोटल हमारे पास में 10। कौन सी थी हमारी एडवांटेजेस, अचीव इकोनॉमीज ऑफ स्केल,
when we large for large section of society, the cost gets reduced. Second, reduce spending on technological infrastructure. मुझे अपना कोई भी सर्विस प्रोवाइड करने के लिए बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनाना पड़ता. जैसे आप लोगों की बात कर ले, यू आर द यूजर ऑफ द सर्विसेज, वी आर प्रोवाइडिंग टू यू. सो आपको क्या इतना बड़ा सेटअप चाहिए जो मैं अपने घर पे लेके बैठा हूं ऑफिस के तौर पे, यहां से क्लासेस को इन्वोक करने के लिए, या जूम कंपनी जो बड़ा सेटअप रखती है आपके घरों तक पहुंचने के लिए, आपको इसके लिए कुछ भी खर्च करने की जरूरत नहीं है. थर्ड इज ग्लोबलाइज द वर्क फोर्स. वी कैन वर्क फ्रॉम एनीवेयर एंड वी कैन टेक फैसिलिटीज फ्रॉम एनीवेयर. हम दुनिया के कई लोगों से जुड़ के उनकी सुविधाएं ले सकते हैं और वर्ल्ड की टेक्नोलॉजी के लीडर्स हमें सर्विस प्रोवाइड करते हैं. स्ट्रीमलाइन द बिजनेस प्रोसेस का मतलब होता है काम बड़ा स्मूथ हो जाया करता है. रिड्यूस द कैपिटल कॉस्ट. आपको कैपिटल इंडक्शन करने की जरूरत नहीं होती है. टू गेट दीज सर्विसेज यू हैव टू पे ओनली मंथली ईयरली वट एवर द मॉडल यू मे टेक. परवेसिव एसेसिबिलिटी मतलब यू कैन एक्सेस एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम एंड फ्रॉम एनीवेयर. एंड नेक्स्ट इज मॉनिटर प्रोजेक्ट मोर एफिशिएंटली. इट मीन्स होता है कि आप बहुत कम बजटरी एलोकेशन के साथ भी काम कर सकते हैं. लेस पर्सनल ट्रेनिंग इज नीडेड. जैसा आप इंटरनेट पे काम करते हैं वैसे ही क्लाउड पे काम करना है. कोई बहुत ज्यादा आपको सीखने समझने की जरूरत नहीं है. मिनिमाइज द मेंटेनेंस एंड लाइसेंसिंग सॉफ्टवेयर क्योंकि इसमें यूजर को तो इन्वॉल्व होना ही नहीं पड़ता है. क्लाउड सर्विसेज वाले टेक्निकल लोग होते हैं, दे आर डूइंग दीज थिंग्स ऑटोमेटिकली, सो यू आर नॉट इन्वॉल्व इन इट. नेक्स्ट इज इंप्रूव फ्लेक्सिबिलिटी विच मीन्स यू कैन फास्ट चेंज योर एनवायरमेंट. है ना, अगर मैं चाहूं कल को ये दुनिया भर तक बात पहुंचाऊं मेरी, मैं ऐसा टॉपिक ले लूं जिसको दुनिया भर की ऑडियंस मिले, दैट कैन ऑल्सो बी डन और वो बहुत इजीली हो जाएगा. तो ये 10 बातें थी जो एडवांटेज थी. हमारे पास 5 डिसएडवांटेजेस थी, ड्रॉबैक थी. नंबर 1, इफ इंटरनेट कनेक्शन इज लॉस्ट ऑल द डेटा विल बी लॉस्ट. दिस क्लास विल एंड इफ इंटरनेट कनेक्शन इज लॉस्ट. एक बार ऐसा हो चुका है, हमने लाइट की वजह से शायद ध्यान हो तो आपको क्लास को वाइंड अप किया था, और कई बार ये लाइव सेशंस जो है हमारे ड्यू टू नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट खत्म हो जाया करते. तो क्लाउड इज टोटली डिपेंडेंट ऑन इंटरनेट, सो ए गुड इंटरनेट कनेक्शन फ्रॉम माई साइड एंड फ्रॉम योर साइड इज ऑलवेज नीडेड. मैं अपना लेक्चर दे पा रहा हूं तो अच्छे इंटरनेट कनेक्शन की वजह से दे पा रहा हूं. आप उसको देख पा रहे हैं बिना लैग के, तो आपके पास भी अच्छा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए. सेकेंड, सिक्योरिटी इज मेजर कंसर्न. इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए हमने वैसे तो ओपन लिंक दे रखा है, लेकिन कल को ये क्लासेस हमारी फ्री नहीं होती, प्राइज्ड होती, तो हम ये लिंक केवल उन्हीं को भेजते जो इसका पैसा पे करते. तो फिर क्या हम चाहते कि इसके अलावा कोई और से देखे, तो हम इसे सिक्योर बनाएंगे अगर ऐसा होगा तो. थर्ड, इट डज नॉट परमिट द कंट्रोल ऑफ रिसोर्सेज बिकॉज क्लाउड रिसोर्सेज आर ऑफ द कंपनी इटसेल्फ एंड दे प्रोवाइड इट ऑन मल्टी टेनेंसी एंड दे टेक द चार्जेस ऑफ आर यूसेज. सो it doesn't provide us the control to take control over their resources which are basically cloud's resources. Fourth is customer may have to face restriction on the availability of application. Main jab chahun cloud ke upyog pe ja sakta hu, that is always there, lekin wo zarur nahi hai cloud us samay mujhe services dene ke liye taiyar ho. Ho sakta hai wo kuch aur logo ko serve kar raha which are more important to them, to ho sakta hai mujhe wo deny kar de kyunki mera kaam utna important nahi hai us point of time mein. I may be allotted some other point of time where I can take the classes. And next is last point, interoperability. There may be compatibility problem due to combination of several hardware, software and different type of services. तो हो सकता है ऐसा कि इनके आपस में करने में दिक्कत हो. इतना अपन ने लास्ट टर्न पे क्लाउड वाले में पढ़ा था. मैंने कहा फिर से क्लाउड का चैप्टर ले रहा हूं. मैंने बीच में 2 स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के टॉपिक लिए थे. वन वॉज डाइवर्सिफिकेशन मैथड्स और दूसरा मैंने लिया था पोर्टफोलियो एनालिसिस. तो हम फिर से टेक्नोलॉजी पे लौट आए ईएएस पे. तो मैंने कहा एक बार रिवाइज करा देता हूं. जल्दी से सभी बच्चे चैट बॉक्स में लिख के बता देंगे कि इतना पोर्शन आपको बेटा समझ में आया क्या. तो चल रहे हैं हम इससे आगे. आज ले रहे हैं क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट को, जो कि आज का अपना टॉपिक है. फटाफट से सब लोग चैट बॉक्स में लिख के बता दें आपको सारी चीजें जो हमने अब तक पढ़ाई सारी समझ में आई या नहीं आई. और अगर आपको कोई दिक्कत है यू कैन आस्क इन द चैट बॉक्स. आई विल मेक इट श्योर कि आज आप इस चीज को समझ के ही जाएं और फिर हम अगला टॉपिक ले लें, क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट. जल्दी जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बता दें. श्रावणी सेज यस, पूनम सेज यस, विनय शर्मा सेज यस, दिलीप कुमार सेज यस. अरे अभी बहुत सारे पार्टिसिपेंट है, जल्दी जल्दी सब लोग यस यस करके बता दो या जो भी आपको प्रॉब्लम बता दो ताकि मुझे पता चले. मेरे पास सारे लाइव लर्नर्स हैं. हर्षवर्धन सेज यस. बाकी भी बताएं अभी फटाफट से, क्या आप सबको समझ में आ रही है सारी चीजें? समझ चुके हैं तो हम चले इससे आगे. जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताएं. चलिए, तो इसका मतलब सबको समझ में आ गया है. आगे लेते हैं अपन क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट. देवाशीष अग्रवाल ऑल्सो सेज यस, वेरी गुड. सो नेक्स्ट टॉपिक इज क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट. नाउ व्हाट इज क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट? अकॉर्डिंग टू यूसेज ऑफ द क्लाउड,
according to the usage of the cloud, their deployment and their usage, they are divided into four categories: private cloud, public cloud, hybrid cloud, community cloud. So there are four type of cloud in the cloud computing environments. What are those? Private cloud. Second is public cloud. Third one is hybrid cloud. Fourth one is community cloud. So there are four type of cloud in the cloud computing environment, and these are divided because of their deployment and usage. ये चार अलग अलग प्रकार के क्यों हैं? बिकॉज ऑफ देयर डिप्लॉयमेंट एंड यूसेज. वो कैसे लगाए जाते हैं और कैसे उपयोग में लाए जाते हैं. हाउ द क्लाउड्स आर यूज्ड एंड डिप्लॉयड इन योर ऑर्गेनाइजेशन, दिस इज नोन एज क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट? क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट बेसिकली डिफाइंस हाउ द क्लाउड्स आर डिप्लॉयड एंड यूटिलाइज्ड इन योर ऑर्गेनाइजेशन, एंड अकॉर्डिंग टू दैट देयर आर फोर टाइप्स: private cloud, public cloud, hybrid cloud and community cloud. What are these? है ना, एक एक करके समझते हैं. private का मतलब क्या होता है? I think all of you have gone through the 100 hours ITT training in their respective branches. जल्दी से लिख के बताएं yes or no, क्या chat box में लिख के मुझे बताएं सारे लोग, क्या ITT 100 hours की training पे जा चुके हैं branches में कि नहीं? हर्षवर्धन says yes sir, श्रावणी says yes sir. बाकी भी बताया भी आपने ट्रेनिंग की है नहीं की है, क्योंकि हमारा एग्जांपल आपके आईटीटी 100 आवर ट्रेनिंग के उस कंप्यूटर लैब से है. तो अगर आपने देखी होगी तो ये एग्जांपल आपके काम का है, नहीं देखी होगी तो फिर देखना पड़ेगा. पूनम कह रही है मैंने नहीं देखा. क्यों नहीं देखा अब तक? आपकी ट्रेनिंग क्यों नहीं हुई बेटा? ट्रेनिंग तो अब तक हो जानी चाहिए. चलिए बाकी लिख के बताएं मुझे. विनय सेज यस. तो पूनम आपने ट्रेनिंग नहीं ली, लेकिन क्या आप कंप्यूटर लैब में गए हैं कभी ब्रांच की? आपने देखा है या कोई एक साइबर कैफे देखा है या कोई ब्रांच देखी है बैंक की? पूनम जरा बताएं, हैव यू सीन एनी ऑफ द ब्रांच ऑफ एनी बैंक? यस यू हैव सीन. तो बैंक की ब्रांच में जिस तरीके से कंप्यूटर आपस में नेटवर्क में जुड़े होते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से कंप्यूटर की लैब होती है ब्रांच में, जहां आपको 100 आर की और फिर आगे फाइनल्स के लिए एडवांस कंप्यूटर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है. अब मुझे बताओ, जो वो कंप्यूटर लैब हमने बनाई है, इट इज ओनली फॉर द यूटिलाइजेशन ऑफ सी ए स्टूडेंट विच आर रजिस्टर्ड विद ICAI. क्या हम उसमें बाहर किसी वाले को ट्रेनिंग देते हैं क्या? कभी नहीं दिया करते. तो ये बेसिकली किसका एग्जाम्पल हो गया हमारा? प्राइवेट नेटवर्क का. किसका उदाहरण हो गया हमारा? प्राइवेट का. लेकिन अगर यही कंप्यूटर लैब हम किसी को भी यूटिलाइज करने के लिए दे दे, किसी को भी, एनीबडी कैन यूटिलाइज, सीए नहीं, सीए वाला, सीएस वाला, आईसीडब्ल्यू वाला, मतलब सीएमए वाला, और कोई एनी जनरल पब्लिक भी इसको यूज कर सकती है, एनीबडी कैन यूज इट विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन. तो क्या नाम देंगे बेटा इसको? पब्लिक का नाम देंगे, पब्लिक नेटवर्क का नाम देंगे. लेकिन अगर हम कभी तो उसको प्राइवेट की तरह यूज करें, उसका एक हिस्सा प्राइवेट की तरह यूज करें और उसका बाकी हिस्सा हम पब्लिक की तरह यूज करने दें, मतलब एक हिस्सा हम प्राइवेट की तरह, उसमें किसी जनरल व्यक्ति को नहीं आने दें, और बाकी का हिस्सा हम उसका सभी लोगों को यूज करने दें, मतलब लैब का एक हिस्सा सीएस स्टूडेंट के लिए और बाकी जनरल पब्लिक के लिए एक ही पॉइंट ऑफ टाइम पे. सपोज वी हैव 30 कंप्यूटर्स, सपोज 10 कंप्यूटर्स आर रिजर्व फॉर चार्टर्ड स्टूडेंट्स एंड इन ए पर्टिकुलर चैम्बर वेयर दे आर सिटिंग एंड डूइंग देयर आईटीटी ट्रेनिंग. रिमेनिंग 20 कंप्यूटर विच आर अवेलेबल टू देम आर अवेलेबल टू जनरल पब्लिक बाय पेइंग 100 रुपीज पर आर. देन दिस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइवेट एज वेल एज पब्लिक. सो दीज टू थिंग्स मर्ज टूगेदर विल बी नोन एज ए न्यू नेम, हाइब्रिड नेटवर्क और हाइब्रिड क्लाउड. दिलीप कुमार कह रहे हैं वेरी गुड सेशन, थैंक यू बेटा. बाकी भी लिख के बताएं आज का सेशन कैसा चल रहा है जरा इस चैट बॉक्स में, ताकि मेरे भी हौसला अफजाई हो जाए कि मैं जिन स्टूडेंट से बैठा हूं उनको समझ में भी सब चीज आ रही है. सारे लोग लिख के बताएं जरा. हर्षवर्धन से सुपर सर, थैंक यू बेटा. बाकी लोग भी लिख के बताएं कैसा चल रहा है सेशन ये हमारा, आप लोगों के साथ में समझ में आ रही है सारी बातें? श्रावणी से सुपर. मुजीब शेख सेज वेरी गुड सर. तो फिर बेटा आपकी ये मॉरल ड्यूटी बन जाती है कि अगला जो हमारा सेशन 7 को है, अपने सारे फ्रेंड सर्कल को इनवाइट करके लाएं, बिकॉज दीज टॉपिक्स आर रिलेटेड टू ऑल द सीए इंटरमीडिएट ओल्ड कोर्स न्यू कोर्स स्टूडेंट्स. ये ओल्ड कोर्स में भी है बेटा,
चैप्टर नंबर 5 जो है हमारा ईआईएस का, उसमें ही आता है। तो ये आपके ओल्ड कोर्स के भी काम का है, न्यू कोर्स के भी काम का है, इसलिए उन सबको बुला के लाए। और जब हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करते हैं तो आप सीएस एग्जीक्यूटिव और सीएमए के बच्चों को भी ला सकते हैं वो उस सेशन में। ये आप सबकी हेल्प के लिए, एंड वी आर प्रोवाइडिंग इट फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन द कॉपी किताब प्लेटफॉर्म। सो इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव बाय कॉपी किताब एंड आर्स टू प्रोवाइड यू द फ्री क्लासेस एट योर होम बाय वेबिनार्स, एंड विल बी कमिंग लाइव इन एवरी ट्यूजडे एंड सैटरडे। टाइम इज फिक्स 6 to 7, सो यू लॉक योर डेट्स एंड टाइम विद अस सो दैट योर कोर्स इज कंप्लीटेड। हम पहले, आप जैसा मैंने कहा था, आपको पास कराने की तैयारी कर रहे हैं। अब तक इस सेशन से पहले ऑलमोस्ट 20 मार्क्स जो है उसकी तैयारी हम आपको करवा चुके हैं। फर्स्ट सेशन में हमने आपको बताया था कैसे क्रैक करना है, कैसे लिखना है, फिर हमने आपको बताया था केस बेस्ड स्टडीज पे कैसे काम करना है, फिर हमने बताया था क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में, फिर हमने बताया था आपको डाइवर्सिफिकेशन मेथड के बारे में, फिर हमने बताया था बेटा आपको नेक्स्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस की, और आज हम फिर से बात कर रहे हैं क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट, और नेक्स्ट टर्न पे 11th को हम बात करेंगे क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस मॉडल। ऑलमोस्ट 30 मार्क्स क्वेश्चंस कैन बी आंसर्ड फ्रॉम दीज 7 सेशंस ऑफ आवर्स। दोज हु हैव अटेंडेड आवर 7 सेशंस From 15th June to next 11th July, these 7 sections will fetch you almost 30 marks in the examination, whether you are from CIPCC old course or you are from CA inter new course. Almost 30 marks short questions are being conducted from these 7 sessions, and these sessions are available to you live, and these will be available on the YouTube on my channel Batra Sir. Professor Batra, Professor G.S. Batra, you can search me on YouTube or Batra Sir, you will get my channel, and there will be other links in the social media. I will be sharing through my technical team. You will be getting all my links through the social media, so you can connect to me, and we will be getting more and more things for all you people. And also we are coming up with other papers too very soon. We are coming up with all the 7 papers of CA Intermediate and CA IPCC. So before November, Copy Kitab and ourselves are making your life and journey for the CA course very easy, very comfortable, very enjoyable, very memorable. आओ कुछ अच्छा करते हैं, शाम के सेशन में बत्रा सर से जुड़ते हैं, कॉपी किताब के प्लेटफॉर्म पे आते हैं और कुछ अच्छा करते हैं। चलिए, तो हमने हाइब्रिड की बात कर दी। द नेक्स्ट वन इज कम्युनिटी। नाउ व्हाट इज कम्युनिटी? आई थिंक एवरी वन ऑफ अस बिलोंग्स टू ए कम्युनिटी। लाइक आई एम ए सिख, सो आई बिलोंग टू ए सिख कम्युनिटी, है ना? मेरे जैसे और भी सिख होंगे ऑल ओवर इंडिया, सो वी बिलोंग टू ए कम्युनिटी। सिमिलरली सम अदर पर्सन में बिलोंग टू सम अदर कम्युनिटी, एंड वी हैव सम रिचुअल्स ओवर देयर जो हम उन्हें फॉलो किया करते हैं। तो कम्युनिटी में बेसिकली क्या होता है, सारे कंप्यूटर्स एक ही प्रकार से एक ही प्रकार का काम करते हैं। नाउ टेक एन एग्जाम्पल, सपोज जोधपुर ब्रांच, आई एम फ्रॉम जोधपुर, सपोज जोधपुर ब्रांच कंप्यूटर लैब, एंड यू आर फ्रॉम डिफरेंट प्लेसेस, समवन इज फ्रॉम काकीनाडा, सम इज फ्रॉम मेरठ, सम इज फ्रॉम वाराणसी, सम इज फ्रॉम जयपुर, सो ऑल दीज कंप्यूटर लैब्स ऑफ ICAI विच आर सिचुएटेड इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री are again connected into a wide area network for the entire country operations, but it is only being utilized by ICAI registered student. Nobody else can use these. So this is known as community. Community means only chartered student community. It is a combination of several private cloud joined together to provide services at a larger scale. So what is community cloud? It is basically combination of several private cloud joined together so that the resources are more and you get more out of services from this. ऐसा कई बार हो सकता है कि जोधपुर ब्रांच पे जो हमारे पास कंप्यूटिंग रिसोर्सेज है वो हो सकता है पूरे टाइम काम ही नहीं आए, तो जो हमारे पास एडिशनल रिसोर्सेज है वो जयपुर ब्रांच यूज कर सकती है, उनके पास ट्रैफिक ज्यादा है। कभी हो सकता है जयपुर के पास कम हो तो काकीनाडा को हम दे सकते हैं। तो इस प्रकार कम्युनिटी में वी कैन प्रोवाइड हेल्प एंड सपोर्ट टू ईच अदर। सो बेसिकली कम्युनिटी क्लाउड इज टाइप ऑफ प्राइवेट क्लाउड बट कनेक्टेड थ्रू ए नेटवर्क इन ए रिस्ट्रिक्टेड यूसेज फॉर्मेट, सो दैट ओनली दोज हु आर रजिस्टर्ड यूजर्स ऑफ दैट पर्टिकुलर नेटवर्क, से चार्टर्ड स्टूडेंट और से गवर्नमेंट ऑफिशियल्स कैन ओनली यूटिलाइज दोज। नो पब्लिक यूजर कैन यूज इट, दे आर रिस्ट्रिक्टेड फ्रॉम यूजिंग दीज काइंड ऑफ सर्विसेज, सो दैट इज नोन एज कम्युनिटी क्लाउड। सो दीज आर द 4 टाइप ऑफ क्लाउड इन द क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट। आई थिंक यू आर क्लियर नाउ। द 4 क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट्स आर प्राइवेट क्लाउड विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, पब्लिक क्लाउड एनीबडी कैन यूज इट थ्रू आउट द वर्ल्ड, थ्रू आउट द कंट्री, थ्रू आउट द सिटी, नो रिस्ट्रिक्शंस, एंड थर्ड इज हाइब्रिड, कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइवेट एज वेल एज पब्लिक, बोथ वर्किंग ज्वाइंटली हैंड इन हैंड
at the same point of time. And third one and fourth one is community, which is basically combination of several private clouds joined hand together to provide resources in the shared basis for the community only. No other person outside from the community can utilize it. I think I am loud and clear to all of you, and I think you have understood the session very well. Let me know through your answers in the chat box. सभी लोग लिख के बताएं क्या ये concept सबको समझ में आया, तो फिर हम मॉड्यूल में पढ़ते हैं. हमारे नोट्स में आपको क्या की पॉइंट याद रखना है. आर सेशन इंक्लूड, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कंसेप्ट क्या है, फिर हम आपको बताएंगे कीवर्ड क्या है, फिर हम आपको मेमोराइज कराएंगे, फिर हम आपको रिवाइज कराएंगे, और इस तरीके से ये सब्जेक्ट हम आपके ब्लड में ट्रांसफ्यूज कर देंगे, आपके खून में उतार देंगे. सो दिस इज आर वे ऑफ वर्किंग. इफ यू टेक आर क्लासेस ऑन कॉपी किताब प्लेटफॉर्म, then the subject will be permanently held or stored in your brain, in your memory, even though you become chartered accountant and after several years you meet me on any of the platform, you will remember these concepts for forever. So these knowledge which are provided to you through copy kitab platform is forever knowledge which are provided to you from our classes, Batra sir classes. सभी लोग लिख के बताएं भाई, सबको समझ में आ गया क्या ये कॉन्सेप्ट, तो हम फटाफट से कीवर्ड ले ले. आर नेक्स्ट सेशन इज ऑन 11th जुलाई एंड इट विल बी ऑन द क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस मॉडल्स. दैट विल बी द लास्ट सेशन ऑन क्लाउड कंप्यूटिंग. वी हैव टेकन 3 सेशंस. वन इज फर्स्ट वाज ऑन 4th, टुडे इज 7th एंड नेक्स्ट विल बी ऑन 11th एंड देन इन द कमिंग वीक on Tuesday and Saturday we'll be taking flowchart classes. So as per your demand we are conducting the flowchart classes for all of you, and these flowchart questions, if it comes in the examination, will be of 6 to 8 marks. So up till now you will be having 30 marks in your baggages in these 7 webinars, but in the 8th webinar of flowchart, 8th or 9th, you will be having almost 38 marks in your baggages. तो आपके पास होने का इंतजाम तो हमने इन 7-8 वेबिनार्स में कर दिया. इसके अलावा आपके एमसीक्यूज आ जाया करते हैं जो ऑलमोस्ट 30 मार्क्स के आते हैं, उसके लिए भी हम एक सेपरेट वेबिनार ले लेंगे, कुछ टेस्ट सीरीज भी कंडक्ट कर देंगे. आप हमारे ऐप को वहां से डाउनलोड कर लीजिए, बत्रा सर ऐप को, फ्रॉम द कॉपी किताब प्लेटफॉर्म ऑन गूगल प्ले स्टोर. देयर यू विल गेट डिफरेंट टाइप ऑफ टेस्ट और बहुत सारी चीजें आपको वहां पे मिलने जा रही है. आओ फटाफट से अब हम लोग क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट के कीवर्ड्स को कर देते हैं. हर्षवर्धन कहते हैं हाँ सर सब समझ में आ गया. बेटा बिल्कुल समझ में आना चाहिए, दही की तरह जम जाना चाहिए आपके दिमाग में और फिर कभी नहीं हटना चाहिए वहां से. सो हियर इज क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट. सबसे पहले डेफिनेशन, इट कैन कंसिस्ट ऑफ, क्या चीज है ये बेटा, इट कैन कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल टाइप ऑफ क्लाउड बेस्ड ऑन देयर डिप्लॉयमेंट एंड यूसेज. टू वर्ड्स, वन इज डिप्लॉयमेंट एंड सेकेंड इज यूसेज. तो आपको ये एमसीक्यू में याद रखना है. इट कैन बी आस्क्ड यू इन द एमसीक्यू फॉर्मेट. एमसीक्यू दो तरीके से आएंगे बेटा नवंबर में, नॉर्मल एमसीक्यू भी होंगे EIS और SM में, और केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू भी होंगे जिसको हमने सेकंड वेबिनार में बताया था, और आपको वो वीडियो हमारे YouTube चैनल पे मिल जाएगा. यू ब्राउज थ्रू आर चैनल बत्रा सर ऑन YouTube, यू विल गेट ऑल दीज वीडियोस. ये सारे लाइव सेशन भी होते हैं और लेटर ऑन यू कैन ऑल्सो सी देम ऑन द YouTube. तो हमने बताया आपको 4 प्रकार के क्लाउड एनवायरमेंट होते हैं, प्राइवेट, पब्लिक, हाइब्रिड एंड कम्युनिटी. लेट अस टेक वन बाय वन. के आर दिलीप सेज यस सर अंडरस्टूड, वेरी इफेक्टिव फॉर द रिवीजन, वन मोर फॉर द स्टूडेंट हु वांट टू अंडरस्टैंड वंस मोर फॉर द कॉन्सेप्ट एंड हु आर नॉट अफोर्डेबल फॉर हाई प्राइस ऑफ कोचिंग. सर बेटा इसीलिए कॉपी किताब और हम आपकी हेल्प के लिए लेके आए हैं, ताकि आपको फीस पे नहीं करनी पड़े. हमें मालूम है पेंडेमिक टाइम में वैसे भी बड़ी दिक्कत है, इकोनॉमिकल क्राइसिस आर देयर, पेरेंट्स आर वेरी फाइंडिंग वेरी डिफिकल्ट टू हेल्प यू आउट. सो द कॉपी किताब एंड अस जॉइंट हैंड टुगेदर टू प्रोवाइड यू द सर्विसेज एट योर डोर स्टेप, एट योर होम, सो दैट आपकी पढ़ाई कहीं हैम्पर नहीं होनी चाहिए, आपकी पढ़ाई हमारे साथ जारी रहनी चाहिए. सो हियर इज प्राइवेट क्लाउड्स डेफिनेशन. प्राइवेट क्लाउड रिसाइड्स विद इन द बाउंड्री ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. तो फर्स्ट कीवर्ड आपको याद रखना है, प्राइवेट क्लाउड होता है बाउंड्री ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन में. इट इज यूज एक्सक्लूसिवली फॉर द ऑर्गेनाइजेशन बेनिफिट. ये काम में लिया जाता है केवल ऑर्गेनाइजेशन के अपने बेनिफिट में, जैसे ITT कंप्यूटर लैब ऑफ द इंस्टीट्यूट एट ए पर्टिकुलर सिटी. इट इज ऑल्सो नोन एज इंटरनल क्लाउड. तीसरा नाम होता है इसका, इसे इंटरनल क्लाउड भी कहते हैं. चौथा नाम है इसका, इट इज ऑल्सो नोन एज कॉर्पोरेट क्लाउड. इट इज जनरली मैनेज बाय द ऑन प्रमाइसिस स्टाफ और इट इज मैनेज बाय द थर्ड पार्टी विच इज ऑल्सो नोन एज आउटसोर्स सर्विसेज. आप इसे चाहें तो अपने लोगों से ही मेंटेन करा लें, क्योंकि रिसोर्सेज आपके हैं,
और अगर आपको लगता है कि ये ज्यादा टेक्निकल काम है, आप इसमें उलझना नहीं चाहते, तो आप किसी वेंडर को ये सर्विसेज दे दें, तो आपके इन प्राइवेट क्लाउड्स को वो मैनेज कर लेंगे। तो ये दो तरीके से मैनेज किया जा सकता है, थ्रू योर ओन स्टाफ और थ्रू द आउटसोर्स्ड एजेंसीज, यू हैव टू पे टू मेंटेन देम। तो आप कुछ कीवर्ड याद रखें प्राइवेट क्लाउड के बारे में। नंबर वन, इट इज वर्किंग विद इन द बाउंड्रीज। सेकंड, इट इज यूज्ड एक्सक्लूसिवली फॉर द ऑर्गेनाइजेशन बेनिफिट। थर्ड, इट इज नोन एज इंटरनल क्लाउड। फोर्थ, इट इज कॉर्पोरेट क्लाउड। एमसीक्यू बेटा इस पे भी बन सकता है, आपको याद करना पड़ेगा। इसे मैनेज किया जा सकता है विद इन एंड आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है बेटा इसकी, एक की समझ लो। अगर आपने प्राइवेट की ढंग से समझ ली तो पब्लिक तो वैसे ही आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि बिल्कुल उसका उल्टा है। और जब दो समझ लेंगे तो हाइब्रिड में दोनों का कॉम्बिनेशन है, और कम्युनिटी में प्राइवेट की ही सब बातें बड़े लेवल पे आ जाती है। तो आपको समझना बेटा एक ही है, प्राइवेट क्लाउड। पावर ऑफ प्राइवेट समझ लिया, उसका रिवर्स पब्लिक। और प्राइवेट और पब्लिक दोनों की बातें मिक्स करके हाइब्रिड में, और प्राइवेट का बड़ा फॉर्म बिगर फॉर्मेशन इज द कम्युनिटी। पहली कैरेक्टरिस्टिक इट इज सिक्योर। चारों में सबसे सिक्योर कौन सा है, प्राइवेट क्लाउड, क्योंकि हम इसको बाहर के लोगों को यूज नहीं करने देते। सेकेंड, इट इज सेंट्रली कंट्रोल्ड। सेंट्रली कंट्रोल्ड का मतलब क्या होता है बेटा, इट इज सेंट्रली मैनेज बाय योर टीम विच इज रिसाइडिंग विद इन योर ऑर्गेनाइजेशन। सो दिस इज द सेकेंड बेनिफिट, इट इज सेंट्रली मैनेज, सेंट्रली कंट्रोल। सबसे ज्यादा कंट्रोल होता है प्राइवेट क्लाउड में। तो बेटा मैं साथ साथ बताता चलूं, अगर ये सबसे ज्यादा सिक्योर है तो आप मुझे बताओ सबसे कम सिक्योर कौन होगा। अब मुझे ये जानना है, मैंने इतना आपको अंडरस्टैंडिंग करवा दिया इस सब्जेक्ट की, मैं आगे ना भी पढ़ाऊं आपको, तो मुझे बताओ चारों क्लाउड में सबसे लेस सिक्योर कौन सा क्लाउड होगा। सपोज ये एमसीक्यू में आ जाता है, मैंने आगे नहीं पढ़ा है, मैं देखना चाहता हूं मेरे स्टूडेंट कितना मेरे सब्जेक्ट को जल्दी से समझ रहे हैं। अगर प्राइवेट क्लाउड सबसे सिक्योर है तो सबसे कम सिक्योर कौन सा होगा, मुजीब सेज पब्लिक। बाकियों का क्या कहना है जल्दी से लिख के बताएं। श्रावणी सेज पब्लिक, बाकी भी लिख के बताएं फटाफट से। के आर दिलीप सेज ऑल्सो यस सर पब्लिक क्लाउड, बिल्कुल सही समझा है बेटा आपने। इफ प्राइवेट इज सबसे ज्यादा सिक्योर तो पब्लिक है सबसे कम सिक्योर, ठीक है। अगर सेंट्रलाइज कंट्रोल है प्राइवेट में तो पब्लिक में सबसे कम कंट्रोल होगा। थर्ड है वीक सर्विस लेवल अग्रीमेंट, SLA। SLA किसको कहते हैं बेटा, सर्विस लेवल अग्रीमेंट। इसका मतलब क्या होता है, सपोज एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम आई एम प्रोवाइडेड बाय द सर्विसेज ऑफ ब्रॉडबैंड थ्रू फाइबर ऑप्टिक केबल ऑफ द जियो। सो आई हैव बीन प्रोवाइडेड सर्विसेज थ्रू जियो। नाउ सपोज आई मायसेल्फ इज हैविंग माय ओन कंपनी एस जियो, मतलब अब मैं मुकेश अंबानी हूं और मेरी ही कंपनी है, तो क्या मैं खुद के साथ एग्रीमेंट करूंगा क्या कि मुझे सर्विसेज लगातार मिलनी चाहिए, नहीं तो देख लेना मैं पैसे नहीं दूंगा। तो हम खुद के साथ कोई एग्रीमेंट नहीं करते। प्राइवेट क्लाउड में प्रॉपर्टीज हमारी होती है, रिसोर्सेज हमारे होते हैं, तो बताओ उनमें हम खुद के साथ कोई एग्रीमेंट करते हैं क्या। तो सबसे वीक सर्विस लेवल एग्रीमेंट कि वो काम करेगा या नहीं करेगा आपको पता चलेगा। दिलीप सेज आई वॉन्ट द कंसेप्ट ऑफ फ्लो चार्ट इन ईएएस। बेटा वी आर कमिंग अप इन द नेक्स्ट वीक, वी आर कमिंग अप विद द फ्लो चार्ट कंसेप्ट डेफिनेटली दिलीप इन द कमिंग वीक आफ्टर 11th, द कमिंग वीक फ्रॉम ट्यूजडे ऑनवर्ड, ट्यूजडे एंड सैटरडे वी आर कमिंग अप विद द फ्लो चार्ट, वी हैव ऑलरेडी सेड इन दिस वेबिनार। तो हमारा खुद के एग्रीमेंट नहीं होता, जबकि सबसे स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट सर्विस लेवल का किसमें होता है, पब्लिक क्लाउड में, क्योंकि वहां हम दूसरों से सर्विसेज ले रहे होते हैं, इसलिए मुझे 24/7/365 डे सर्विसेज चाहिए। तो आपने प्राइवेट को समझा, पब्लिक भी समझ में आ गया। आओ फटाफट से प्राइवेट की एडवांटेज डिसएडवांटेज समझ लेते हैं, बस आज का टॉपिक हो जाएगा क्योंकि बाकी सब इसी के बेसिस पे है। एडवांटेज क्या है प्राइवेट क्लाउड की, नंबर वन इट इंप्रूव्स एवरेज सर्वर यूटिलाइजेशन, मतलब जितने भी रिसोर्सेज हमारे पास होते हैं हम अपनी कंपनी में उसका भरपूर उपयोग करते हैं, पैसा पे कर रखा तो भरपूर उपयोग करते हैं। नंबर टू इट प्रोवाइड ए हायर लेवल ऑफ सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, क्योंकि हम ही यूज करने वाले हैं, बाहर का कोई होता नहीं है, इसलिए उसकी प्राइवेसी सिक्योरिटी अच्छी रहती है, क्योंकि उसको कोई भी हैक नहीं कर सकता, उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता, सेबोटाज नहीं कर सकता। थर्ड इट इज स्मॉल एंड कंट्रोल्ड एंड मेंटेन्ड बाय द ऑर्गेनाइजेशन वेरी इजीली, आसानी से मैनेज हो जाता है। लिमिटेशंस क्या हैं? इट मे हैव टू इन्वेस्ट इन बाइंग एंड बिल्डिंग, हमारा खुद का पैसा खर्च करना पड़ता है, अगर कल को उसका पूरा उपयोग नहीं हुआ आगे चल के तो शायद हमारे काम का नहीं रहेगा। सो बजट मे बी कंस्ट्रेंट इन सम प्राइवेट क्लाउड, हमारे लिए बजटरी ये कंस्ट्रेंट हो सकता है, ये इसकी दिक्कत है। तो होपफुली आपको प्राइवेट क्लाउड समझ में आया होगा। क्या है भी प्राइवेट क्लाउड, ये रिसाइड करता है विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, ये उसके बेनिफिट के लिए, इसे इंटरनल कहते हैं, इसे कॉर्पोरेट क्लाउड कहते हैं, इसको हम खुद भी मैनेज कर सकते हैं, आउटसाइड पार्टी से भी करवा सकते हैं। कैरेक्टरिस्टिक इसकी तीन है, कौन सी तीन कैरेक्टरिस्टिक है भाई इसकी,
पहली कैरेक्टरिस्टिक है ये ज्यादा सिक्योर है, ये सेंट्रली कंट्रोल्ड है, वीक सर्विस लेवल अग्रीमेंट है, तीन एडवांटेजेस के, सर्वर यूटिलाइजेशन इंप्रूव करता है और हाई लेवल ऑफ सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी प्रोवाइड करता है, स्मॉल और कंट्रोल्ड है। डिसएडवांटेज लिमिटेशन ये है कि हमें अपना इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है और कई बार हमारे सामने बजट की समस्याएं होती है। सो दिस वॉज प्राइवेट क्लाउड, इसका बिल्कुल उल्टा है पब्लिक क्लाउड। इमीडिएटली मैं आ जाता हूं सीधा पढ़ने पे, समझा मैंने दिया आपको। व्हाट इज पब्लिक क्लाउड? इट इज प्रोविजन फॉर ओपन यूज बाय द जनरल पब्लिक, तो वो था विद इन ऑर्गेनाइजेशन, ये किसी के यूज के लिए है। इट इज ओन्ड, मैनेज एंड अडॉप्टेड और ऑपरेटेड बाय द ऑर्गेनाइजेशन एंड कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ, बाहर के लोग इसको कर सकते हैं। इट इज एडमिनिस्ट्रेटेड बाय द थर्ड पार्टी वेंडर्स ओनली, वो तो अंदर के लोगों से भी होता था, बाहर के लोगों से होता था, ये केवल बाहर के लोगों से होता है क्योंकि इतना बड़ा होता है कि हम खुद इसको मैनेज कर ही नहीं सकते। कैरेक्टरिस्टिक क्या है देखिए जरा, कंपेयर करते चले प्राइवेट के साथ इसकी। इट इज हाईली स्केलेबल, प्राइवेट स्केलेबल नहीं होता है, उसमें एक बार जो इंफ्रास्ट्रक्चर फिक्स लग गया दे कैन नॉट एक्सपेंड इजीली, बट दिस इज हाईली स्केलेबल, आप 50 से 100, 100 से 200 सर्वर यूटिलाइजेशन पे जा सकते हैं। सेकेंड, इट इज अफोर्डेबल, मल्टी टीनेंसी पे होता है ये इसलिए अफोर्डेबल होता है, लेकिन ये सबसे लेस सिक्योर होता है, ये हाईली अवेलेबल होता है, एनीबडी कैन यूज एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम एंड दे हैव वेरी स्ट्रिंजेंट SLAs क्योंकि हमें सर्विसेज लगातार चाहिए। तो वहां तीन हमने देखी थी, यहां पांच देख रहे हैं, हाईली स्केलेबल, यू कैन एक्सपेंड एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम एंड टू एनी लेवल, अफोर्डेबल, बहुत ही कम कॉस्ट पे मिलेगा और सबसे कम सिक्योर होता है, हाईली अवेलेबल होता है और स्ट्रिंजेंट SLA होता है। एडवांटेजेस क्या है इसका? इट इज वाइडली यूज्ड इन डिप्लॉयमेंट, डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट ऑफ एंटरप्राइजेस, दुनिया भर की सब बड़ी ऑर्गेनाइजेशन इसका उपयोग करती हैं। सेकंड, इट अलाउज ऑर्गेनाइजेशन टू डिलीवर हाईली स्केलेबल एंड रिलायबल सर्विसेज, आपको हाईली स्केलेबल एंड रिलायबल सर्विसेज देती है, जब चाहे आप चीजों को इंक्रीमेंट करके बढ़ा के यूज कर सकते हैं। नो स्पेशल इंफ्रास्ट्रक्चर इज नीडेड, क्योंकि आपको तो कुछ करना ही नहीं है, आपको तो केवल इंटरनेट के थ्रू क्लाउड से जुड़ना है, दे विल प्रोवाइड यू द सर्विसेज एंड यू हैव टू पे चार्जेस फॉर इट, है ना, हमें तो कुछ नहीं करना होता, हमें तो केवल सर्विसेज का पैसा देना है, रेस्ट ऑफ द थिंग इज डन बाय देमसेल्फ। फोर्थ, स्ट्रिक्ट SLA हुआ करता है हमारा। फोर्थ क्या है हमारा? स्ट्रिक्ट SLA हुआ करता है। और फिफ्थ क्या है हमारा? देयर इज नो लिमिट फॉर नंबर ऑफ यूजर्स, यू कैन हैव एन नंबर ऑफ यूजर्स, बहुत सारे हो सकते हैं। लिमिटेशन क्या है इसकी? सिक्योरिटी एंड एश्योरेंस इज अ मेजर कंसर्न एंड प्राइवेसी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन कई बार रखना पॉसिबल नहीं होता, तो दो तरीके की लिमिटेशन है हमारी, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी। नाउ कम टू द हाइब्रिड क्लाउड, थर्ड वन, जैसा हमने बताया था, इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ, इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ एटलीस्ट वन प्राइवेट इंटरनल क्लाउड एंड एटलीस्ट वन प्राइवेट पब्लिक एक्सटर्नल क्लाउड, सो इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइवेट इंटरनल एंड पब्लिक एक्सटर्नल, कॉम्बिनेशन ऑफ दीज टू जॉइंट टूगेदर विल बी नोन एज हाइब्रिड क्लाउड। दीज आर यूजिंग द हाइब्रिड क्लाउड टू हैव ए प्राइवेट क्लाउड इनिशियली। हाइब्रिड क्लाउड बनता कैसे? पहले कोई प्राइवेट क्लाउड से अपनी फैसिलिटी शुरू करता है, फिर वो क्या करता है, उसको एक्सपेंड करता है, फिर उसको लगता है कि ये सारा तो मेरे हमेशा काम आता नहीं है, तो मैं क्यों ना इसकी कुछ सुविधाएं लोगों को यूज करने के लिए दे दूं और मैं उससे कुछ पैसा अर्न कर लूं। इस तरीके से एक प्राइवेट क्लाउड बढ़ते बढ़ते हाइब्रिड क्लाउड में कन्वर्ट हो जाता है, जब उसका कुछ हिस्सा ऑर्गेनाइजेशन अपने लिए यूज करती है और बाकी का हिस्सा जनरल पब्लिक को यूज के लिए दे दिया करती है। द हाइब्रिड क्लाउड कैन बी रिगार्डेड एज प्राइवेट क्लाउड एक्सटेंडेड टू द पब्लिक क्लाउड, बहुत अच्छी डेफिनेशन आ गई। हाइब्रिड क्लाउड कैन बी रिगार्डेड एज प्राइवेट क्लाउड एक्सटेंडेड टू द पब्लिक क्लाउड एंड एम्स एट यूटिलाइजिंग द पावर ऑफ पब्लिक क्लाउड, तो ये बहुत अच्छा एग्जांपल है इसकी डेफिनेशन को समझने का। शुरुआत प्राइवेट क्लाउड से करते हैं, फिर हम एक्सटेंड करते हुए पब्लिक पे चले जाते हैं ताकि दोनों सुविधाएं हमें एक जैसी मिल जाए, जैसा इस डायग्राम से आपको पता चल रहा है। कैरेक्टरिस्टिक क्या है ये भी? चूंकि इसमें पब्लिक वाला गुण आ गया, प्राइवेट का भी आ गया, तो हमें दोनों चीजों को कॉम्बिनेशन मिलेगा। वो हाईली स्केलेबल था पब्लिक, तो ये स्केलेबल होता है, मतलब अच्छे स्केल तक जा सकता है, पब्लिक जितना बड़ा नहीं होगा लेकिन फिर भी जा सकता है। ये पार्शियली सिक्योर है, प्राइवेट क्लाउड हाईली सिक्योर था, पब्लिक क्लाउड लेस सिक्योर था, तो दोनों को कॉम्बिनेशन करें तो क्या होता है? पार्शियली सिक्योर। थर्ड, इसमें भी स्ट्रिंजेंट SLA होता है क्योंकि इसमें प्राइवेट क्लाउड तो होता ही है, तो प्राइवेट क्लाउड के हिस्से को यूज करने के लिए हमारे को क्या करना पड़ेगा, सॉरी पब्लिक क्लाउड को यूज करने के लिए हमें स्ट्रिंजेंट SLA चाहिए। और फोर्थ, ये कॉम्प्लेक्स एनवायरमेंट है क्योंकि दोनों का कॉम्बिनेशन है, इतना आसान नहीं होता दो चीजों को मैनेज कर पाना। एडवांटेजेस क्या है इसकी? इट इज हाईली स्केलेबल बिकॉज इट हैजिंग बोथ द फैसिलिटीज प्राइवेट एंड पब्लिक एंड इट प्रोवाइड बेटर सिक्योरिटी देन द पब्लिक क्लाउड। पब्लिक जो होता है वो सबसे लेस सिक्योर होता है और प्राइवेट सबसे ज्यादा सिक्योर होता है, लेकिन इन दोनों से बेटर है, इन दोनों के बीच में है, तो ये भी अच्छी सिक्योरिटी देता है। लिमिटेशन क्या है? सिक्योरिटी फीचर्स आर नॉट गुड एज द प्राइवेट क्लाउड। नाउ कम टू द लास्ट टॉपिक विच इज हाइब्रिड और रादर कम्युनिटी क्लाउड। व्हाट इज कम्युनिटी क्लाउड? इट इज प्रोविजन फॉर एक्सक्लूसिव यूज बाय द स्पेसिफिक कम्युनिटी ऑफ कंज्यूमर फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन एंड दे हैव शेयर्ड कंसर्न। तो जैसा मैंने बताया था आपको, ये सभी प्राइवेट लोगों के कंसर्न को ध्यान में रखते हुए उनके रिसोर्सेज को जोड़ के बनाया जाता है। इट इज मैनेज्ड एंड ओन्ड एंड ऑपरेटेड बाय वन और मोर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इन द कम्युनिटी एंड इट इज मेंटेन्ड बाय द थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन।
तो ये थर्ड पार्टी द्वारा यूज किया जाता है। कैरेक्टरिस्टिक क्या बेटा इसकी, इट इज कोलाबोरेटिव एंड डिस्ट्रीब्यूटिव मेंटेनेंस। हम काम को आपस में बांट देते हैं, आप ये कर लेना, आप ये कर लेना, इस तरीके से मिलकर हम इसको मैनेज करेंगे, क्योंकि ये सर्विसेज हम सबकी इकट्ठी है, सांझी है ना। जब हम किसी चीज को कोऑर्डिनेशन में यूज करते हैं तो काम को भी कोऑर्डिनेशन में बांट देते हैं। तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक है कोलाबोरेटिव एंड डिस्ट्रीब्यूटिव, हम सब मिलकर इसे मैनेज करेंगे। इट इज पार्शियली सिक्योर, हाईली सिक्योर नहीं है ये प्राइवेट की तरह, पार्शियली सिक्योर है, और ये कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन है जो लोग दूसरे क्लाउड नहीं लेना चाहते। एडवांटेजेस क्या है, इट एस्टैब्लिश ए लो कॉस्ट प्राइवेट क्लाउड, कोलाबोरेटिव वर्क हुआ करता है, शेयरिंग पॉसिबिलिटीज रिस्पॉन्सिबिलिटी बांट देते हैं, बेटर सिक्योरिटी मिला करती है। लिमिटेशंस क्या है, देयर इज ऑटोनॉमी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज लॉस्ट, आपका तो कुछ रहता नहीं है। अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिटी से जुड़ गया तो आपके रिसोर्सेज, अब कम्युनिटी के रिसोर्सेज हो गए, दे कैन ऑल्सो यूटिलाइज, तो प्राइवेसी खत्म हो जाया करती है आपकी, ऑटोनॉमी खत्म हो जाती है। सिक्योरिटी फीचर्स आर नॉट एज गुड एज द प्राइवेट क्लाउड एंड इट इज नॉट सूटेबल फॉर द केसेस वेयर देयर इज नो कोलैबोरेशन। अगर हमारा आपस में कोई कॉम्बिनेशन नहीं बैठता, हम एक दूसरे की सुविधाएं लेना नहीं चाहते, हम एक दूसरे से जुड़ना नहीं चाहते, हम कम्युनिटी की तरह वर्क नहीं करना चाहते, तो फिर ये क्लाउड आपके यूज का नहीं है बेटा। सो दिस वॉज क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट, होपफुली आप सबको समझ में आया होगा। हमने आज पढ़ा है क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट को, जो चार प्रकार के थे अकॉर्डिंग टू डिप्लॉयमेंट एंड यूसेज, प्राइवेट विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, जैसे आपकी आईटीटी लैब विद इन द ऑर्गेनाइजेशन इन अ सिटी, देन पब्लिक, सारे इनका जो है वो नेटवर्क, और फिर हाइब्रिड कॉम्बिनेशन ऑफ दीज, कि आपकी ब्रांच की कुछ फैसिलिटी आपके स्टूडेंट्स के लिए, कुछ बाहर के लोगों के लिए, और फिर कम्युनिटी, अगर इन सबको जोड़ दिया जाए। क्या सब लोगों को समझ में आया, जरा मुझे चैट बॉक्स में लिख के बताएं। अब हम दोबारा से मिलने जा रहे हैं 11th of July एंड वी विल कंप्लीट दिस क्लाउड टॉपिक, विल कम विद द सर्विस मॉडल्स ऑफ क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरमेंट, फोर ऑफ देम आर देयर है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस, प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस, सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस एंड अदर्स एज ए सर्विस, चार हम लेके आएंगे। तो सभी लोग जरा इसको लिख के बता दें आज का सेशन कैसा रहा, क्या आपके लिए एंजॉयबल मेमोरेबल रहा या नहीं रहा। वी ट्राइड आर बेस्ट टू गिव यू द बेस्ट एंड थैंक्स टू कॉपी किताब प्लेटफॉर्म, आप हमारा ऐप वहां से डाउनलोड कर दीजिए, काफी सारे डिजिटल प्रोडक्ट वहां पे अवेलेबल है। मैं जल्दी से आपको इसकी एक जो है वो गो थ्रू करवा देता हूं, उसके बाद हम लोग इस सेशन को एंड कर देंगे। फटाफट से मैं आपको एक गो थ्रू करवा देता हूं, कैसे आप इसको वहां पे प्राप्त कर पाएंगे, देख पाएंगे, यूज कर पाएंगे। तो दिस इज गूगल प्ले स्टोर, एज यू ऑल नो, आपको यहां पे टाइप करना है बत्रा सर, जैसे मैंने लिख रखा है बत्रा सर, जैसे मैं लिखता हूं पहला ऐप हमारा अपीयर हो जाता है। ये फर्स्ट ऐप पे आपको क्लिक करना है और आपको इसे अपने यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है, बत्रा सर ऐप फॉर सीए प्रिपरेशन। और जब ये आप डाउनलोड कर लेंगे इस ऐप को तो आपके मशीन में अवेलेबल हो जाएगा। मैं इसे क्लिक करने जा रहा हूँ, ये ऐप आपके सामने खुला नजर आ रहा है। पहले आपको देखो सीए सीपीटी दिख रहा है, बट ये फाउंडेशन होता है, फाउंडेशन हम करवा देंगे इसमें। फिर आपको फ्री रिसोर्सेज में देखो मिल रहे हैं, फाइनल इसका की बुक्स मिल रही है, फ्री है ये, यू कैन यूज इट फ्रॉम देयर, डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड अमेंडमेंट नोट्स है, देखें आप जैसे फाइनल इसका को खोलते हैं, फाइनल इसका का मॉड्यूल आ गया, ये देखें पूरे चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे जिसको आप यूज कर सकते हैं यहाँ से या डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरीके से अमेंडमेंट नोट्स आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं और आप इसे देख सकते हैं, यहाँ पे अमेंडमेंट नोट्स आ गए जो नवंबर 20 में आपके लिए एप्लीकेबल है। देखिए सारे अमेंडमेंट नोट्स आपके सामने अवेलेबल है जो आपको इजीली मिल सकते हैं यहाँ पे। फिर हमने ओल्ड कोर्स ITSM के लिए, बेटा ओल्ड कोर्स ITSM के लिए इंग्लिश और हिंदी में समरी नोट्स रख रखे हैं, देखें सभी लोग समरी नोट्स को यहाँ पे, हमने ITSM ओल्ड कोर्स और न्यू कोर्स के समरी नोट्स रख रखे हैं बेटा, देखें आप सभी लोग इसको, आपको अवेलेबल हो जाएंगे यहाँ पे, समरी नोट्स भी अवेलेबल हो जाएंगे। फिर आप देख रहे हैं इसके नीचे आपको ई बुक्स नजर आ रहा होगा, सभी लोग देखिए जरा नीचे, जब तक ये डाउनलोड हो आपको नीचे ई बुक नजर आएंगी, स्टडी पैकेजेस नजर आएंगे, हमारी टेस्ट प्रिपरेशन नजर आएगी। कौन कौन सी टेस्ट प्रिपरेशन है बेटा, अगर आप देखें तो देखो भाई बहुत सारी टेस्ट प्रिपरेशन आपको नजर आ जाएंगी यहाँ पे, हमारी ओल्ड कोर्स IPCC की IT और SM की टेस्ट प्रिपरेशन नजर आ जाएंगी। इसके अलावा बेटा आपको यहाँ पे हमारे साथ में जो है वो ESSM की टेस्ट प्रिपरेशन नजर आ जाएंगी, और अगर आप आगे जाते हैं इसमें कोर्सेज पे तो आपको हमारे वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे यहाँ पे, जिनको आप यहाँ से देख सकते हैं। ये सारी चीजें आपको अवेलेबल हो जाएंगी और बहुत ही कम कॉस्ट पे अवेलेबल हो जाएंगी बेटा। अगर आप इनको वहां से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो एक टूर जरूर ले लेना और इसको दूसरे लोगों को भी शेयर करने के लिए कहना। ये बहुत अच्छी फैसिलिटी हमने कॉपी किताब प्लेटफॉर्म के साथ डेवलप की है। लेट मी शो यू, यहाँ पे देखें आप, सबसे फोर्थ ऑप्शन आपको स्टोर दिखाई दे रहा होगा, मैं लास्ट ऑप्शन स्टोर जिसपे सेल लगा हुआ है इस पर क्लिक कर रहा हूँ बेटा। देखो
मैंने क्लिक किया है स्टोर और सेल पे, आपके सामने दिखाई दे रहा होगा ऊपर सीए फाउंडेशन और अदर्स है, आपको अदर्स पे क्लिक करना है। जब आप अदर्स पे क्लिक करते हैं तो नीचे सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट सीए इंटरमीडिएट बत्रा सर लिखा हुआ आ रहा है, बत्रा सर पे मैं क्लिक करता हूं। जैसे ही मैं बत्रा सर पे क्लिक करता हूं आप देख रहे हैं बत्रा सर की सारी चीजें आपके सामने खुल जाएंगी। ऑल ऑप्शन आ रहा है, ई बुक ऑप्शन आ रहा है, वीडियो ऑप्शन आ रहा है, टेस्ट प्रिपरेशन ऑप्शन आ रहा है, दिखाई दे रहा है आपको सबको। ये देखो वीडियोज आ गए आपके, सीआईपीसीसी आईटीएसएम लेक्चर फॉर ईडीपी बाय प्रोफेसर जेएस बत्रा, ओरिजिनल कॉस्ट 100 रुपीज है, इस समय 29% ऑफ है, तो अभी ये लेक्चर केवल आपको 71 रुपीज में पड़ रहा है, थ्रो अवे प्राइस पे आप इंडिविजुअल लेक्चर्स को भी ले सकते हैं। इसी तरीके से चैप्टर वन के लेक्चर ले सकते हैं आईटीएसएम के, ये ओल्ड कोर्स के हैं स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का, हर लेक्चर इंडिविजुअली 71 रुपीज पे। फॉर एग्जाम्पल एक चैप्टर में हमारे 5 लेक्चर है तो 5 लेक्चर 71 × 5 कितना हुआ, ऑलमोस्ट 350 रुपीज एक चैप्टर आपका पूरा हो जाता है बेटा। यही आपको न्यू कोर्स के साथ मिलेगा, ओल्ड कोर्स के साथ मिलेगा, इतना ऑफर आपको बेटा कोई नहीं दे सकता सीए कोर्स में, और इस सब पेंडेमिक टाइम में हम दे रहे हैं आपको कॉपी किताब प्लेटफॉर्म पे बत्रा सर ऐप के ऊपर। देखें आप, ये था ओल्ड कोर्स का, आगे मैं बता देता हूं बेटा आपको न्यू कोर्स के बारे में भी, ये सारा ओल्ड कोर्स के चल रहे हैं, देयर आर सेवरल लेक्चर्स ओवर देयर, आपको जो पसंद आता है वो लेक्चर बेटा आप ले सकते हैं। यू कैन परचेज इंडिविजुअल लेक्चर, यू कैन डाउनलोड इंडिविजुअल लेक्चर, यू कैन टेक मल्टीपल लेक्चर्स ऑफ ए चैप्टर, यू कैन टेक एंटायर कोर्स, और बहुत ही थ्रो प्राइस पे हम दे रहे हैं कॉपी किताब प्लेटफॉर्म पे एट अ मियर रेट ऑफ 71 रुपीज ओनली। ये देखें बेटा आगे आपका नया कोर्स, न्यू कोर्स के जो बच्चे बैठे हैं देखें आप, पढ़ा है हमारे पास में एएसएसएम लेक्चर डे 82-81 आ रहा है आपके सामने यहाँ पे, ये सारे बहुत सारे लेक्चर्स आपके सामने आ रहे होंगे यहाँ पे। इसमें फ्लो चार्ट के लेक्चर्स भी बेटा आपको मिल जाएंगे, जो लोग फ्लो चार्ट के लेक्चर भी देखना चाहते हैं वो फ्लो चार्ट के लेक्चर भी इसमें से देख सकते हैं, सारी डिटेल आपको बेटा इसमें नजर आ जाएगी हमारे वीडियोस की, टेस्ट प्रिपरेशन की, ठीक है ना। जैसे मैं खोल रहा हूँ ये 53 लेक्चर, तो 53 लेक्चर पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ इसकी पूरी डिटेल आ जाती है, ये लेक्चर किसके बारे में, सब पे कंपेटेबल है, इट कैन रन ऑन डेस्कटॉप लैपटॉप मोबाइल फोन एंड सो ऑन, ठीक है ना। इसमें भी ऑफ चल रहा है हमारे यहाँ पे। आ जाए अपन टेस्ट प्रिपरेशन पे, लास्ट टॉपिक दिखा देता हूँ मैं आपको, टेस्ट प्रिपरेशन। हमने बहुत सारी टेस्ट सीरीज बना रखी है, हर एक में डिफरेंट सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं जो आप आंसर कर सकते हैं अपने नॉलेज को चेक करने के लिए, ताकि 30 मार्क्स का आपका एमसीक्यू पूरा हो जाए। देखिए आप देख रहे हैं स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का टेस्ट नंबर 16, ओरिजिनल प्राइस 70 रुपीज, इस पे 34% ऑफ है, तो आपको केवल पड़ रहा है 46 रुपीज पे। एक इंडिविजुअल टेस्ट ऑफ सेवरल क्वेश्चंस आप टेस्ट कर सकते हैं स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के। देखें 16 पड़े हैं हमारे पास में, हमारे पास में EIS के कितने पड़े हैं देखें, EIS के भी बहुत सारे पड़े हैं, और भी डाउनलोड अपलोड हो जाएंगे इसके अंदर जिनको आप यूज कर सकते हो। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के पड़े हैं देखो आप, 10-11 तो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हैं। उसके बाद में आप देखें EIS के भी हमारे पास में काफी सारे हैं, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट ऑफ न्यू कोर्स के भी 8 हैं हमारे पास में, और EIS के भी हमारे पास करीब 8-10 हैं। तो इस तरीके से आपके पास देखो टेस्ट सीरीज आ जाती है, आपके पास वीडियोज आ जाते हैं, आपके पास डिजिटल बुक्स आ जाती है, आप आसानी से कॉपी किताब प्लेटफॉर्म पे जुड़ के इन सारी चीजों की तैयारी हमारे साथ कर सकते हैं। सो दिस वॉज द थिंग जो हम आपको बताना चाहते थे। नाउ आई एम साइनिंग ऑफ, जय हिंद दोस्तों, मिलेंगे दोबारा से हम लोग 11th of July फॉर कंडक्टिंग आवर नेक्स्ट सेशन ऑन क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस मॉडल्स। टिल देन गुड बाय, स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, वर्क हार्ड एंड डू योर प्रिपरेशन वेल फॉर November 20 एग्जाम। हमारे साथ जुड़े रहोगे बेटा तो सडन ऑल ऐश करोगे, सडन ऑल रहोगे तो ऐश करोगे, मर्जी है जिना ITSM और ESSM दे विच स्कोर करोगे। थैंक यू वेरी मच फॉर द टुडे सेशन एंड अकंपनिंग मी।